करे बगैर खाना है। तो हमारे हैंड बंधे हुए हैं टेप से, ये देखिए आप, और मेरे भी देखे। तो हमने हैंड यूज करे बगैर ये स्ट्रॉ डालना है जूस में। 1 2 3 स्टार्ट। ये तो डल ही नहीं रहा। ये तो डल ही नहीं। मेरा डल गया। ग्रीष्मा देखो मेरा तो डल गया। बाद में डला ही नहीं। तो फर्स्ट राउंड में तो मैं जीती और मेरा 1 पॉइंट हो गया। अब ये सेकंड राउंड है और यहाँ पे चिप्स है, जो पहले खाएगा वो होगा इस राउंड का विनर। सो हम अभी खा रहे हैं।
चॉकलेट बिस्किट। ये क्या हो रहा है? मुंह फुल हो गया। मैंने ये नहीं खाया तो मैं और कैसे खाऊंगी? तो मैंने आपको यही कहा था कि मैं नहीं इस टाइम में जीत पाऊंगी। कब कहा था बिस्मा? मुझे लग रहा था ना। हमारे पास आ गए हैं चॉकलेट का केक्स। 1 2 3 गो। हमने सेम टाइम पे बोल दिया। हम तो सेम टाइम पे हम दोनों ने खा लिया, सो हम दोनों जीते हैं। तो हम दोनों ही जीत गए इस राउंड में। खा खा कर थक गए हैं। अब हमारा आइटम है रसगुल्ला। गो। तो आई एम डन। पहले बिस्मा ने बोल दिया इस राउंड के लिए बिस्मा है। हमारे हाथ रात हो गए गए कुछ निशान भी पड़ गए हैं, ये देख सकते हैं आप। तो आपको जरूर आपको इस वीडियो में मजा आया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक